स्वागत है आप सभी का इंदौर फर्स्ट न्यूज में। मैं हूं आपके साथ आकांक्षा पीवाल। आइए देखते हैं अब तक की कुछ प्रमुख खबरें। लोकसभा चुनाव के दौरान आदर्श आचार संहिता लागू होती ही भोपाल पुलिस अधिकारियों ने त्योहारों होली, रंगपंचमी, ईद और चुनावों को देखते हुए पूरे भोपाल जिले में शांति, सुरक्षा एवं कानून व्यवस्था के मद्देनजर पुलिस लाइन में हुआ बलवा मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया।